बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आँखों सुनते कानों, आपको शमीना खान का सलाम पहुँचे। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ पर भी होंगे साथ खैरियत के होंगे। अल्लाह आपको अपने सामान में रखे। ये आज बारिश हुई है कराची में। सुबह के टाइम बहुत तेज़ बारिश थी और पानी भी इंतहा गंदा था, तो मैंने इसमें वीडियो नहीं बनाई क्योंकि कैमरा मुझे बाहर निकालना पड़ता है मोबाइल। ये देखिए छत कैसे साफ़ हो गई। सोलर जो है वो भी साफ़ हो गया नज़र आ रहा है। बारिश ने छत को धो दिया, सब्ज़ी को धो दिया, सब साफ़ सुथरा नज़र आ रहा है। साथ ही में ये जो कचरा है ये भी आपको नीट और क्लीन नज़र आ रहा है। ये हमारा अलमिया है कि हम अपने शहर की सफाई का ख्याल नहीं रखते, जहाँ खाते हैं वहाँ फेंकते हैं। और हालांकि ये देखिए डस्टबिन भी रखे हुए होते हैं, तो डस्टबिन भी पड़ा हुआ है लेकिन इसमें नहीं डालेंगे, साइडों में है। तो खैर ये आज मैंने कहा आपको दिखाऊँ। बारिश बहुत अच्छी नज़र आती है यहाँ से, तो जब होगी तो मैं आपको दिखाऊंगी, शेयर करूँगी आपके साथ। बारिश की वजह से मेरा सारी ये जगह भी जो ऊपर से पानी आया है, जिससे सारी ये गंदगी है, सब चीज़ें धुल गई, घर गंदा कर गई। अब इसको साफ़ करूँगी, मेहनत मांगता है टाइल्स इसकी। और ये ग्रिल सफ़ेद है, इसकी रोज़ाना या दूसरे दिन सफाई करनी पड़ती है, तो ये जो है सफाई मामला है। और ये मेरे पौधे जो हैं ये भी खुश हो गए बारिश से, लेकिन फूल मेरे मुस्कुरा रही, खुश हो रही। बारिश ने इन पर भी असर किया है। तो छोटी सी वीडियो के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगी। ख्वाहिश करूँगी कि आप लोग इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगली वीडियो के साथ मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह निगहबान।